हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसे नुस्खे के बारे में जो आपके कफ को आपसे दूर करने में काफी ज्यादा कारगर है। और इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको अपने किचन के अंदर ही झांकना है। आपको बहुत सारे पैसे खर्च करके किसी दवाई का सेवन करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको जरूरत है अदरक और नमक की। जी हाँ, ये दोनों ही चीजें हमारे किचन के अंदर रोजमर्रा के कामों में बहुत ज्यादा इस्तेमाल की जाती हैं। फिर चाहे हमें चाय बनानी हो या फिर अपने अच्छे से खाने को बहुत ही अच्छा टेस्ट देना हो, नमक के बिना हमारा खाना कभी भी कंप्लीट नहीं हो सकता है। इसीलिए दोनों चीजें हमारे किचन के अंदर आसानी से मिल जाती हैं। आप चाहें तो इसका इस्तेमाल करके भी अपने कफ को दूर कर सकते हैं। इसके लिए 1 गिलास पानी के अंदर आधा चम्मच नमक और 1 इंच का अदरक का टुकड़ा अच्छे तरीके से कूट कर डाल दीजिए और इस पानी को तब तक पकाइए जब तक ये पक के आधा न रह जाए। जब पानी आधा रह जाए तो इसे छान कर इसका सेवन कर लीजिए। इसे बिल्कुल चाय की तरह ही सेवन करिए। अगर आप बीपी के रोगी हैं तो आप लो सोडियम सॉल्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नमक की मात्रा को आधी चम्मच से भी कम कर सकते हैं। ऐसा करना आपके लिए काफी हितकारी रहेगा। सो दोस्तों, इस नुस्खे का इस्तेमाल करिए और अपने कफ को दूर भगाइए। मेरी ब्यूटी और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।